रही है नहाने की तैयारी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम जा रहे हैं पिकनिक मिस्टर आशीष गगन के साथ। अभी दिन का टाइम है, अभी हम जा रहे हैं पिकनिक मनाने। यहाँ देख सकते हैं आप, हम जा रहे हैं अभी पिकनिक मनाने। बहुत मजा आ रहा है, इसलिए लाइक एंड सब्सक्राइब करो। थैंक यू। आज की ये देखिए दोस्तों, पर पिकनिक चली है, हम जा रहे हैं दोस्तों। अभी और फिर का हमने सबसे पहले लकड़ी का, ठीक है, सबसे पहले लकड़ी का करेंगे, फिर बनाएंगे, फिर जाएंगे नानी नदी में। दोस्तों ये हम पिकनिक को, ये हमने लगा दिया चूल्हा, देखते आप, हम चूल्हा लगा दिया। और ये देखें दोनों जा रहे हैं पानी को। ये लग गया हमारा चूल्हा, ये देखिए नदी, बढ़िया। अभी हम जा रहे हैं लकड़ी ढूंढने, लकड़ी ढूंढते हैं। अभी हम जा रहे हैं लकड़ी को ढूंढने। ये देखिए, क्या बोल दे, स्टार्ट। खीरा काटते हुए मिस्टर गगन, आशीष टिचकुल्ले। दोस्तों अभी हो रही है नहाने की तैयारी। ये देखिए, यो मिलते हैं नहाने के बाद, फिर उसके बाद हम खाएंगे खाना। हमारा खाना हो चुका है तैयार, हमारा खाना हो चुका है तैयार, बस अब नहा रहे। दोस्तों हमारा खाना हो चुका है तैयार, अब हम खाना चेक करते हैं। ये देखते हैं आप, ये देखिए खाना हो चुका है तैयार। ये चावल, ये आशीष अच्छा साफ करता हुआ। अब हम दिखाते हैं आपको खाना खाते हुए। किलो लाए देख ले, हो गया आज तेरे को, यहाँ तेरा हो गया। और बना अभी मुझे एक बार बनाना, बार बार क्या बना क्यों आशी? ऐसे बनेंगे हमारे रील। दोस्तों खड़ा हूँ जिस जगह, एक ही बार खाओ, बार बार नहीं बस करना। वाला खाओ। हाँ अखबार दे। तो अभी हम चुके खा के फ्री। अभी हमने यहाँ देखिए, हमने की सफाई, कहीं भी अगर आप पिकनिक को आते हैं तो कहीं भी गंद ना फैलाए, सब जलाए। ये अब देखिए हम अपनी गंद जला रहे हैं। तो आप कहीं भी आते पिकनिक तो साफ सफाई का ध्यान रखें जरूर।
और हमारा आज का संडे होता है खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय। लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। गाइस